हेलो फ्रेंड्स। मौसम बदल रहा है, ऐसे में सर्दी और खांसी होने के चांस बढ़ जाते हैं। बदलते मौसम में सावधानियां रखने के बावजूद कई बार इन बीमारियों से पाला पड़ ही जाता है। लेकिन घर पर बना एक काढ़ा आपकी खांसी और सर्दी को छूमंतर कर सकता है। इसे बनाने का तरीका काफ़ी सिंपल है। काढ़े के लिए आवश्यक सामग्री: साफ पानी, काली तुलसी की पत्ती, लौंग, काली मिर्च, छोटी इलायची, अदरक, गुड़, चाय पत्ती। अब काढ़ा बनाने का तरीका: पानी को गर्म होने के लिए आग पर रखें। जब पानी उबलने लगे तब उसमें पीसी हुई लौंग, काली मिर्च, इलायची, अदरक और स्वादानुसार गुड़ डाल दें। थोड़ी देर बाद तुलसी की पत्तियां इसमें डाल दें। इसके बाद चाय पत्ती डालें। जब पानी आधा रह जाए तो गैस बंद कर दीजिए। पानी को छान लें। इसे अब आप चाय की तरह पी लें। कुछ ही दिनों में इसके सेवन से सर्दी खांसी आपके दूर हो जाएगी। साधारण सर्दी खांसी के लिए इस काढ़ा का सेवन करें। इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा और सर्दी जड़ से दूर हो जाएगी। और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।